हे गाइस, वेलकम बैक। तो अगर आप भी मेरी तरह है जिसे शिमर आई शेडो लगाना पसंद है बट वो करेक्टली लगाने नहीं आती, पाउडर फॉर्म में जो रहती है, हम जब लगाने जाते हैं तो आंखों के नीचे या आंखों के अदर पार्ट्स में गिर जाती है, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए है। ये लिपस्टिक की तरह शिमरी आई शेडोज़ हैं जो आप लिपस्टिक की तरह इजीली आई में लगा सकते हैं, और ये फैलेगा भी नहीं यहाँ वहाँ अदर पार्ट्स में फेस के। और ये बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल है, तो आप इस प्रोडक्ट को चेकआउट कर सकते हैं। इसे मैंने मीशो से मंगवाया है। ये मुझे अप्रॉक्स 200-250 का मिला है और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। इसका पिगमेंट भी बहुत अच्छा है। अगर आपको इस सबका स्वॉच वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिख दीजिए, मैं सबका स्वॉच वीडियो बना के अपलोड कर दूँगी। थैंक यू।